फ्रेंड्स नमस्कार, नाइस इलेक्ट्रॉनिक्स यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अजीत कुमार। दोस्तों आज मैं एक छोटी सी प्रॉब्लम लेकर आ गया हूं। दोस्तों देख सकते हैं ये दोस्तों कैंपो कंपनी का है MPG-2 रिसीवर। दोस्तों इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम हो गई है। दोस्तों मेरा जो ये IC है ये नहीं बज रहा है। दोस्तों ये कैसे ठीक करना है आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन घंटी को दबा दे ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों चलिए फटाफट से आपको दिखा देते हैं क्या प्रॉब्लम हो जाती है कि हमारा जो ये प्रॉब्लम आती रहती है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ये पिकअप का वायर है। दोस्तों देख सकते हैं, थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों ये वाली पिकअप की दोस्तों तो दोस्तों यहाँ से वॉल्यूम से गया हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे एक वॉल्यूम लगा हुआ है और यहीं से ये वायर गया है, लेकिन हमारा जो पिकअप नहीं बता रहा है दोस्तों। जो कि ऑडियो यहाँ पे जैसे ही छूते हैं तो ऑडियो बताना चाहिए, लेकिन ऑडियो नहीं बता रहा है। तो क्या प्रॉब्लम हो जाती है आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ। ये मेरा स्पीकर लगा हुआ है और यहाँ पे हम माइक रख देते हैं और आपको छू कर दिखाते हैं। देखिए दोस्तों नहीं चल रहा है और यही यहाँ पे छुएंगे, टच करेंगे, देख सकते हैं आपको आवाज जा रही होगी यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे छूते हैं तो आवाज नहीं जाती है। देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे छूते हैं तो आवाज नहीं जा रही। तो दोस्तों आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखा दिया कि क्या प्रॉब्लम हो गया इसमें। थोड़ा अब जूम आउट कर लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे छूते हैं तो आवाज़ आ रही है, लेकिन यहाँ पे छूते हैं तो आवाज़ नहीं आ रही है। तो क्या प्रॉब्लम हो जाती है, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें लाइट दे दिए हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ से दोस्तों यहाँ से ये वाला पिकअप को आपको देखना होगा। देखिए दोस्तों ये वाला पिकअप कौन सा पिकअप है। देखिए ये वाला जो पोल आपको दिखाई दे रहा है IC का पोल, यही पिकअप है और यहाँ से यहाँ तक गया हुआ है। देखिए यहाँ काम कर रहा है, लेकिन यहाँ काम कर रहा है, लेकिन यहाँ से काम नहीं कर रहा है और यहाँ नहीं काम कर रहा है दोस्तों। और यहाँ पे भी छू कर देख लेते हैं। देखिए दोस्तों कभी काम कर रहा है कभी नहीं कर रहा है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मल्टीमीटर लेना है और इसका लाइट जो दिखाई दे रहा है इसको ऑफ कर देना है। तो चलिए हम फटाफट से इसको हम ऑफ कर देते हैं। देखिए ऑफ हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, मल्टीमीटर कंटिन्यूटी पे कर लेना है दोस्तों। और उसके बाद यहाँ से दोस्तों पहले ग्राउंड चेक करना है। तो यहाँ से दोस्तों ये बैटरी का ग्राउंड है, देख सकते हैं ये बैटरी का वायर है और एक यहाँ पे प्लस का वायर है। तो आपको यहाँ पे ग्राउंड पे लगा देना है। देख सकते हैं ये वाला ग्राउंड है, ये वाला ग्राउंड है। तो मेरा लाल बत्ती जल रहा है, इसका मतलब कंटिन्यूटी सही है। अब क्या करना है, आपको हटा देना है मल्टीमीटर। और उसके बाद यहाँ से दोस्तों ये प्लस है, ये माइनस हुआ था क्योंकि मैंने अभी अभी ग्राउंड मतलब चेक किया कंटिन्यूटी से। तो ये ग्राउंड है, ये प्लस है। प्लस को यहाँ से सोल्ड करके हमको यहाँ पे सोल्ड कर देना है। देख सकते हैं मैंने सोल्ड कर दिया। अब चलिए आपको लाइन देखकर दिखाते हैं कि मेरा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्तों देख सकते हो आवाज़ ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब ये सॉल्व हो चुका है। देख सकते हैं आपको दिखा रहा हूँ, देख सकते हो आवाज़ इतना ज़्यादा आ रहा है दोस्तों। तो ऐसा ही करके बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी को दबा दें ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।